दोस्तों अक्सर मुझे जो है मैकेनिक भाइयों के और जो कस्टमर्स होते हैं उनके जो है बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं कि सर जैसे कि हम मान लो किसी भी बाइक में टाइमिंग चेन डालते हैं, चाहे हमने उसके अंदर सिंगल टाइमिंग चेन डाल दी, चाहे मोटर लिंक वाली डाल दी, चाहे उसके अंदर जो ये पूरी टाइमिंग चेन किट होती है ये ही क्यों ना उसमें नहीं डाल दी, तो अक्सर होता क्या है कुछ दिनों के बाद, महीने या 1.5 महीने या 2 महीने बाद उससे जो है टाइमिंग चेन की साउंड आने लगती है। तो ऐसे में वो क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए मैं आपको बता दूं, जो ये इसके अंदर एक स्प्रिंग डाला होता है, ठीक है, जो कंपनी जेन्युइन है, ठीक है। तो इसके अंदर जब हम ये स्प्रिंग डाल देते हैं तो महीने 2 महीने बाद हमें क्या करना पड़ता है, मजबूरन उसके अंदर जो है मोटा स्प्रिंग डालना पड़ता है। मोटा स्प्रिंग डालने से क्या होता है, जो टाइमिंग चेन में यहाँ पर ये प्ले हो जाती है, ठीक है, यहाँ पर ये प्ले जो है यहाँ पर कुछ यहाँ पर ये इसको कम कर देगा, जिसके चलते टाइमिंग चेन जो है ये टाइट हो जाएगी और टाइट होने के चलते ये साउंड करना बंद कर देगी। अब उसके बाद मान लो ये कितना टाइम निकालेगा, जो स्प्रिंग होता है महीने निकाल देगा, 2 महीने निकाल देगा, 3 महीने निकाल देगा, उसके बाद प्रॉब्लम फिर जो है वही की वही रह जाती है। तो ऐसे में एक टाइमिंग चेन जो है तकरीबन साल प्लस क्यों नहीं चलती, तो अब मैं आपको इसका एक रीज़न बताता हूँ। देखिए सबसे पहले मैं आपको इसमें यही बता दूँ, जब हम इसके अंदर टाइमिंग चेन डालते हैं, चाहे वो हमने सिंगल डाल दी या पूरी जो इसके अंदर किट होती है टाइमिंग चेन की वो क्यों ना डाल दी, तो अब यहाँ पर देखिए इसमें एक पॉइंट मैं आपको बताऊँगा। तो यहाँ पर देखिए जो टाइमिंग चेन होती है उसके अंदर कभी भी जो है ये पत्ती, जो ये एक टेंशनर पत्ती होती है ये भी नहीं आती है। दूसरी बात, जो उसकी ये पुश रोड होती है अब ये भी उसके अंदर नहीं आती है। अब आप सोचेंगे इसका इसमें देने का क्या रोल है, अगर इसमें हम ये नहीं भी डालेंगे तब भी टाइमिंग चेन जो है प्रॉपर काम करेगी। जी हाँ दोस्तों, काम तो करेगी, लेकिन यही इसके अंदर एक पॉइंट होता है। अब यहाँ पर देखिए मैं आपको सीधा सीधा एक मोटी सी बात इसमें बता देता हूँ। अब जो हमारी ये पुश रोड है, ठीक है, यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर ऊपर इसमें एक पुश रबड़ डलती है और नीचे यहाँ पर एक इसमें बॉल होती है, ठीक है, गोली। तो यहाँ पर देखिए जो ये इसमें एक गोली होती है ये अक्सर यहाँ से जो है ये मान लो जैसे कि आपने सुना होगा कि गोली दाग हो गई, जो ये बॉल है, ठीक है, दाग हो गई या थोड़ी बहुत यहाँ पर निशान पड़ जाते हैं। तो इसके चलते होता क्या है, जब देखिए मैं आपको पहले दिखा दूँ एग्जाम्पल के तौर पे, इसमें थोड़ा पेट्रोल डालना भाई, बस। तो यहाँ पर देखिए जब मैंने इसके अंदर पेट्रोल डाल दिया तो ये पेट्रोल यहीं पर रुका हुआ है, ठीक है, देखिए पेट्रोल इसमें यहीं पर रुका हुआ है, ठीक है, और ये बिल्कुल भी नीचे नहीं जा रहा। तो इसका मतलब ये है जो हमारी पुश रोड है ये बिल्कुल ओके है, ठीक है। अब होता क्या है, यहाँ पर जैसे मैंने इसमें पेट्रोल डाल के देख लिया और जो पेट्रोल होता है वो मान लो रिजर्व से नीचे चला जाता है, ठीक है, यहाँ से ये जो इसके अंदर गोली होती है, बॉल होती है, ये पेट्रोल को नहीं रोक पाती, ये जो पेट्रोल है ये नीचे चला जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो है ये इसके अंदर से यहाँ पर ये पेट्रोल पूरा निकला है, ठीक है। तो अब आप सोच रहे हैं ऐसा क्या, तो यहाँ पर देखिए जो ये इसके अंदर गोली होती है ये दाग हो जाती है या फूट जाती है और जिसके चलते पेट्रोल जो है ये नीचे जाने लगता है। अब ऐसे में होता क्या है, अब ऐसे में होता ये है, ये जो पुश रोड होती है ये मामूली काम नहीं करती, ठीक है। कभी आप सोच रहे होंगे कि ये छोटा मोटा काम करती है, इसका कुछ ना कुछ स्पेशल काम होता है। अब मैं आपको बताता हूँ क्या इसका स्पेशल काम है। अब यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बता दूँ, देखिए मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर ही यहाँ पर बताऊँगा। तो अब यहाँ पर देखिए दोस्तों जो ये इसका पुश रोड है, अब हमारी हीरो की बाइक में पुश रोड होती है, लेकिन जो बुलेट बाइक होती है इसके अंदर ये जो है यहाँ पर आपने देखा होगा किसी वीडियो में देख लेना अगर आपने नहीं देखा है, उसके अंदर यहाँ पर जो है हाइड्रोलिक, यहाँ पर जो हाइड्रोलिक पंप होते हैं, ठीक है, 2 इसमें हाइड्रोलिक पंप होते हैं, जिसके चलते होता क्या है, यहाँ पर 2 इसमें रोड डलती हैं और रोड जो है यहाँ पर जो रोकर आर्म होते हैं वो उनको ऊपर उठाएगी, ठीक है। यहाँ पर ये केम सॉफ्ट इसमें लगी होती है, ठीक है, और वो जो है वाल को अप डाउन करती रहेगी, ठीक है, ये इसका काम होता है। अब उसका काम होता ये है, यहाँ पर अगर जो वो उसके अंदर जो इसके हाइड्रोलिक पंप होते हैं मान लो उनमें से एक कट जाता है, जैसे कि ये है, ये एक कट गया, ठीक है, तो ऐसे में होगा क्या, जो हाइड्रोलिक पंप होगा वो प्रॉपर जो है अप डाउन नहीं होगा, ठीक है। अब अप डाउन नहीं होगा तो इसके चलते वो जो है जो इसके अंदर यहाँ पर कंप्रेसर बनेगा, ठीक है, वो सही तरीके से जो है काम नहीं करेगा, ठीक है। अब काम नहीं करेगा तो ऐसे में जो हमारी पुश रोड होगी वो सही तरीके से अप डाउन भी नहीं होगी, तो ऐसे में जो यहाँ पर प्रेशर बनेगा ये यहाँ से जो है लीक होता रहेगा, ठीक है, यहाँ से। तो यही काम इसका होता है, जो इसके अंदर हाइड्रोलिक पंप होते हैं
अगर उसमें कोई दिक्कत आ जाती है तो आपने देखा होगा इसके अंदर से जो है बहुत ज़्यादा टिक टिक की साउंड आने लगती है। तो ऐसे में जो है टैपिट की जैसी साउंड इससे आने लगती है कि इसकी जो है टैपिट लूज पड़ गई है। तो वही काम दोस्तों इसका होता है। अब ये जो है देखिए, अगर ये मान लो यहाँ से होगा क्या, जो इसकी ये गोली होती है, बॉल होती है, ये यहाँ से कट जाती है और यहाँ से जो है इसका प्रेशर लीक होगा। अब लीक होने के चलते होगा क्या, ये जो पुश रॉड होगी जब इसको अप डाउन यहाँ पर होना चाहिए, ये अप डाउन नहीं होगी, ये बीच में अटक जाएगी, जिसके चलते होगा क्या, टाइमिंग चैन लूज पड़ जाएगी और टाइमिंग चैन हमारी साउंड करने लगेगी। ठीक है, तो अब मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, देखिए ये जो इसकी पुश रॉड होती है ये यहीं पर अटक जाती है। ठीक है, ये अप डाउन नहीं होगी, स्प्रिंग तो अपना जो है प्रॉपर काम करता रहेगा। लेकिन यहाँ पर जो इसके अंदर ये हाइड्रोलिक पंप होगा, यहाँ पर जब आप इसको चेक करेंगे तो यहाँ पर इसके अंदर कुछ कचरे के कारण अगर बैठ भी जाएंगे ना, तब भी ये टाइमिंग चैन की प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इससे जो है टाइमिंग चैन की साउंड आती रहेगी। तो यहाँ पर ये पुश रॉड जो होती है, यहाँ पर ये अगर प्रॉपर अप डाउन नहीं होगी तो यहाँ पर जो इसका ये टेंशनर होता है, ये जो है मान लो यहाँ पर अटक गया या फिर यहाँ पर अटक गया तो इसमें ये प्ले रह जाएगी। ठीक है, यहाँ पर तो ये जो है प्ले होने के चलते जो हमारी पुश रॉड होगी यहाँ पर ये प्रॉपर इसको अप डाउन नहीं कर पाएगी, जिसके चलते जो टाइमिंग चैन होगी यहाँ पर मान लो जैसे कि ये यहाँ पर ऐसे इसमें तड़ है। ठीक है, और ये तड़ जो है यहाँ पर, ये तड़ जो है यहाँ पर इस पुश रॉड के चलते अप डाउन हो रही है। ठीक है, यहाँ पर ये अप डाउन हो रही है। तो ये किसके कारण हो रही है, ये हो रही है सिर्फ और सिर्फ इस पुश रॉड के चलते। तो ये पुश रॉड अगर ख़राब हो जाती है तो इसके चलते यहाँ पर आपकी बाइक की टाइमिंग चैन जल्दी साउंड करने लगती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये इसका जो टेंशन होता है ये अप डाउन प्रॉपर तरीके से नहीं होगा, कभी अटक गया ऊपर कभी नीचे आ गया, तो टाइमिंग चैन यहाँ पर जो है जंप करती रहेगी, काफ़ी लूज हो जाएगी, जिसके चलते टाइमिंग चैन साउंड करने लगती है। ये कभी साइडों में लगेगी। ठीक है, तो ऐसे ये अनबैलेंस हो जाएगी, जिसके चलते यहाँ पर ये जो टाइमिंग चैन आपकी बार बार साउंड करेगी। तो दोस्तों यहाँ पर जब भी आप किसी बाइक के अंदर टाइमिंग चैन डालें तो आपने यहाँ पर पुश रॉड को चेक करना है। और दूसरा रीज़न, यहाँ पर जो पुश रॉड होती है ये फ्री होनी चाहिए। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये जो है अब बिल्कुल फ्री है। ठीक है, कभी ऐसा हो कि कभी आप जो पुश रॉड होती है ये डालें और ये कभी कहीं से टाइट हो, ठीक है, यहाँ से, तो यहाँ पर ये टाइट होगी तो तब भी ये जो है अप डाउन नहीं होगी, और जिसके चलते यहाँ पर ये कंप्रेसर इसका जो यहाँ पर ये प्रेशर होगा इसका हाइड्रोलिक होगा, यहाँ पर सही तरीके से काम नहीं करेगा और यहाँ पर ये जो है टाइमिंग चैन जिसके चलते इसकी आवाज़ करने लगती है। ठीक है, तो यहाँ पर जो आप कभी भी टाइमिंग चैन डालें किसी भी बाइक में तो आपने सबसे पहले जो इसकी ये गोली होती है इसको जरूर चेक करना है। यहाँ पर ये बॉल होती है। ठीक है, यहाँ से अगर ये पेट्रोल डाल के इसमें देखेंगे यहाँ पर ये जो है नीचे इसमें नीचे बह जाएगा, और अगर ये नहीं बहता तब ये ठीक है, तब आपकी टाइमिंग चैन काफ़ी समय तक जो है साउंड नहीं करती। तो यहाँ पर ये जो है यहाँ से जो प्रेशर होगा, ठीक है, हाइड्रोलिक जो पंप होता है वो इसी बेस पर काम करेगा। ठीक है, यहाँ पर तभी ये अप डाउन होगा। ठीक है दोस्तों, ये इसलिए इसके अंदर ये यहाँ पर होल दिए गए हैं। कभी आप सोचें सिर्फ ये जो है ऑयल के लिए होता है, सबका जो है मैकेनिज्म अलग अलग होता है, हमें मैकेनिज्म के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों ये जब भी आप किसी बाइक के अंदर टाइमिंग चैन डालें, भले ही आप उसके अंदर पूरी किट ही क्यों ना डाल दें, तब आपने उसके अंदर अगर डाउट हो या बाइक काफ़ी चल जाती है 40-50 हज़ार या पहली बार क्यों ना डाल रहे हो, तो यहाँ पर आप उसके अंदर ये पुश रॉड जो है नई चेंज कर दें। तो यहाँ पर ये ज़्यादा महंगी तो नहीं होती, तो आप इसको डालने से आपकी बाइक की लाइफ जो है काफ़ी बेहतर हो जाएगी। जो टाइमिंग चैन की साउंड होगी वो लंबे समय तक नहीं आएगी। तो यहाँ पर दोस्तों जो पुश रॉड का काम होता है ये शायद आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इसका क्या काम होता है, इसका मैकेनिज्म क्या होता है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ये एक छोटी ही जानकारी थी जो आज मैंने आपको इस वीडियो में शेयर की। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को दिल से लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक जो है हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है सो प्लीज़ कर लेना, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।